नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ऑल इन वन सॉल्यूशन इन हिंदी में। दोस्तों मैं हूं नीरज आर्य। दोस्तों आज आपके लिए लाया हूं बकरी पालन से संबंधित एक वीडियो कि बकरी की डाइट क्या हो, कि चारा और उसका पालन किस तरीके से होना चाहिए। कि दर्शकों के बार बार अनुरोध पे सर बकरी पालन के ऊपर, घोड़ा पालन के ऊपर, कुत्ता पालन के ऊपर हमें वीडियो बनाइए। तो बकरी पालन के लिए दर्शकों की खास पेशकश जो वो चाहते थे, तो हमने वीडियो बनाई है। दोस्तों आज हम बताएंगे आपको बकरी के भोजन संबंधी नियम, यानी इन नियम को आपने फॉलो कर लिया तो आपकी बकरी कभी बीमार नहीं होगी, दूध पूरा देगी, सब तरह की दिक्कत जो है दूर हो जाएंगी। दोस्तों नंबर 1 बात करेंगे बकरियों की चारागाह। बकरियों को आम पशु की तरह, गाय भैंस की तरह चारागाह में नहीं चराया जाता। इनको 3 बार जो है आपको डाइट देनी होती है। अगले बिंदु की बात करेंगे, उन्हें सुबह दोपहर शाम 3 बार आपको चारा देना है। अगली बात करेंगे औसत बकरी, जो एवरेज बकरी होती है 3.5 से 5 केजी चारा उसको चाहिए होता है 24 घंटे के अंदर। अगला पॉइंट की बात करेंगे, 1 केजी, जिसके अंदर 1 केजी सूखा चारा और जिसके अंदर अरहर, चना, मटर की सूखी पत्तियां और कोई भी दलहनी घास हो सकती है, तो ये आपको लेनी है। तो ये तो हुआ उसका चारा। अब बात करेंगे दोस्तों रत्तब की। तो रत्तब यानी कि राशन, जो उसको आपको एक्स्ट्रा देना है, जिससे दूध वगैरह बढ़ता है और उसमें किसी भी तरह की समस्या नहीं आती है। तो नंबर 1 लिखिएगा आप, बकरी को अपने वजन पर 50 केजी, यदि बकरी का आपका 50 केजी वजन है तो उस पर 250 ग्राम उसको राशन यानी कि रत्तब चाहिएगा, जिसके अंदर आपका खल, चोकर वगैरह ये सारी चीजें हो सकती हैं। अब बात करेंगे नंबर 2, जो बकरी दुधारू है, अधिक दूध देती है, तो उसके लिए आपको प्रति 2.5 लीटर पर 500 ग्राम, यदि 2.5 लीटर दूध देती है तो 500 ग्राम चारा जो है, रत्तब राशन देना है आपको एक्स्ट्रा। तो दोस्तों अब बात करेंगे अगले नंबर की, यानी कि 3 नंबर की। 9 माह की आयु के बच्चों के लिए 125 से 175 ग्राम रत्तब सुनिश्चित करें देना, जो उनके बढ़ते हुए विकास के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद है। अब बात करेंगे दोस्तों प्रसव की। जब बकरी प्रसव की होती है, यानी कि प्रसव से ब्याने के 2 महीने पहले आपको उसका स्पेशल डाइट जो है शुरू करना है, जिसके मैं आपको बता दे रहा हूं। गर्भ काल में राशन आपका 2.5 ग्राम प्रतिदिन, उसके बच्चे के विकास के लिए, गर्भ के लिए मतलब 2.5 यानी 2.5 ग्राम एक्स्ट्रा आपको लेकर चलना है। अब अगला नंबर है आपका, बकरी को साधारण दिनों में, जैसे नॉर्मल बकरी है आपकी, गाभिन नहीं है, बिल्कुल स्वस्थ बकरी है नॉर्मल तो 350 ग्राम आपको प्रजनन काल तक देना है आपको। और यदि प्रजनन काल में जब आ जाती है वो, यानी गर्भित हो जाती है, तो आपको 500 ग्राम ये रत्तब आपको देना है। तो ये बकरी पालन के लिए मैंने आपको बताई है, तो ये बातें आपको नोट कर लेनी चाहिए और आपका सब जो बताया गया है वो डाइट में शामिल करना चाहिएगा। तो दोस्तों आपकी पेशकश पे हमने बताया है कि बकरी को 350 ग्राम और प्रजनन में यानी गर्भित बकरी को 500 ग्राम देना है। और चारे की मात्रा आपको बताई है, एक स्वस्थ बकरी को नॉर्मल बकरी को 3.5 से 5 केजी चारे की आवश्यकता रोज होती है। और उसको 3 बार चारा दें, सुबह दोपहर शाम, जिसमें अरहर की पत्ती हो सकती है, दाल वगैरह के पत्ते हो सकते हैं, और आपका मटर की सूखी होती है, चना हो सकता है। तो ये उसकी डाइट में प्रॉपर शामिल कीजिएगा। और जो मैंने आपको बताया 50 केजी वजन, यदि बकरी का 50 किलो वजन है तो उसमें रत्तब की मात्रा जो आपको उसमें देते हो, आप चोकर वगैरह ये सारे आइटम देते हो, तो उसके अंदर 250 ग्राम आपका होना चाहिए। और जो आपकी गर्भित पशु है, यानी गर्भित आपकी बकरी है, तो उसके लिए आपको 2.5 ग्राम उसके प्रति बच्चे को एक्स्ट्रा देना है। और यदि दुधारू है तो 2.5 लीटर, यदि 2.5 लीटर देती है तो उसको आपका 500 ग्राम, आधा किलो रत्तब की आवश्यकता होती है। यदि 5 किलो देती है तो आपको 1 किलो आपको उसको ये रत्तब देना है। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसी लगी, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में दोस्तों घंटी के निशान को भी दबाएं, जिससे हमारी वीडियो आपको मिलती रहेंगी सबसे पहले, सबसे जल्दी। दोस्तों वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।